नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आप समस्त को स्वागत। सक्रिय है दक्षिण और पश्चिम मौसुमी वायु प्रभाव में राज्य में जारी रही लगाण वर्षा बिजुली घड़घड़ी सांगक प्रबल वर्षा होता बेले अनेक स्थान में देखा मिली घूर्णिझड़। पाणीपाग विभाग मिली सूचना अनुसार आज राति राज्यर अनेक स्थान को दिखाई येलो वार्निंग सह चेतावनी। प्रबल वर्षा नहीं 6 जिला को सतर्क रहा पाणीपाग विभाग परामर्श और 2टी जिला को अत्यंत प्रबल वर्षा नहीं सतर्क कर तेज निश्चय जानतु आज राति केउं सब जिला मानक प्रबल अति प्रबल वर्षा और अत्यंत प्रबल वर्षा नहीं सतर्क कर पाणीपाग विभाग। ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब करूँ और शेयर करूँ। तो भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी जारी सूचना अनुसार राज्य उपकूल मुहां हो दक्षिण और पश्चिम मौसुमी वायु अग्रसर हो प्रबल वर्षा हो पाणीपाग विभाग मिली सूचना अनुसार आज भी प्रबल वर्षा जारी रहिबो। 15 जिला को कालबैशाखी चेतावनी जारी होइथिबा बेले 2टी जिला को अत्यंत प्रबल वर्षा और 7 जिला को प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क करा जायछि। तेबे आज मध्यरात्रि सुधा राज्यर रायगड़ा और कंधमाल जिले में अत्यंत प्रबल वर्षा रही 12 ରୁ 20 सेंटीमीटर मध्य वर्षा हेबाने चेतावनी देइछि पाणीपाग विभाग। तेणु तलिया अंचल जलबंदी समस्या सह भूस्खलन भली संभावना थिबारु सतर्क करा जायछि। ଏହା ସହ ପ୍ରବଳରୁ ଅତି ପ୍ରବଳ ବର୍ଷା ନେଇ ଗଞ୍ଜାମ, ଗଜପତି, କଳାହାଣ୍ଡି, ନୟାଗଡ଼, ଖୋର୍ଦ୍ଧା ସମେତ ମୟୂରଭଞ୍ଜ ଏବଂ କେଉଁଝର ଜିଲ୍ଲାକୁ ସତର୍କ କରାଇଛି ଭୁବନେଶ୍ୱର ଆଞ୍ଚଳିକ ପାଣିପାଗ କେନ୍ଦ୍ର। 7 ରୁ 11 ସେଣ୍ଟିମିଟର ମଧ୍ୟରେ କେତେକ ସ୍ଥାନରେ ବର୍ଷା ହେବା ନେଇ ସୂଚନା ଦିଆଯାଇଛି। ଏହା ସହ 15 ଜିଲ୍ଲାରେ କାଳବୈଶାଖୀ ଚେତାବନୀ ଜାରି ହୋଇଛି। ଆଜି ରାତିରୁ ଏ ସମସ୍ତ ଜିଲ୍ଲାମାନଙ୍କରେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳିବ ବିଜୁଳି ଘଡ଼ଘଡ଼ି ସାଙ୍ଗକୁ ବଜ୍ରପାତ ଏବଂ ହାଲୁକାରୁ ମଧ୍ୟମ ଧରଣର ବର୍ଷା କେତେକ ସ୍ଥାନରେ ହେବା ନେଇ ସୂଚନା ଜାରି ହୋଇଛି। ବିଶେଷ କରି ସୁନ୍ଦରଗଡ଼, ଝାରସୁଗୁଡ଼ା, ବଲାଙ୍ଗୀର, ନୂଆପଡ଼ା ସମେତ ବୌଦ୍ଧ, ସୋନପୁର, ଅନୁଗୁଳ, ଢେଙ୍କାନାଳ, ଯାଜପୁର, କଟକ, ଖୋର୍ଦ୍ଧା, ଜଗତସିଂହପୁର, କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା, ଭଦ୍ରକ, ବାଲେଶ୍ୱର ଏବଂ ଏହାର ପାର୍ଶ୍ୱବର୍ତ୍ତୀ ଜିଲ୍ଲାଗୁଡ଼ିକରେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳିବ ବିଜୁଳି ଘଡ଼ଘଡ଼ି ଏବଂ ବଜ୍ରପାତ। एने सूचना देछि पाणीपाग केन्द्र। तेज राज्य में मौसुमी सक्रिय और कालबैशाखीर प्रभाव जो राज्य में कमी ताती मिली सामान्य आश्वस्ति एने सूचना देछि पाणीपाग विभाग। एपटे 25 ରୁ मौसुमी प्रभाव में राज्य में देखा मिल प्रबल वर्षा। जून 25 ରୁ परवर्ती 5 दिन मध्य प्रबल वर्षा होगा सूचना देछि पाणीपाग केन्द्र। तेज मौसुमी प्रभाव में आगक भल वर्षा होगा सूचना रही।